पल तू मेरे साथ रहे, मुझ पे कर दे इतनी सी मेहरबानी, आजा दिल में वो लड़की दीवानी। लेकिन वो देखने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो लाइक करो, अगर आप अदर कंट्री से हो तो कमेंट करो, अगर आप लाइक नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा आप अपने इंडिया से प्यार नहीं करते। इंडिया वालों